हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल दैट प्रिटी कपल। आज हम अपनी गाड़ी को सर्विस सेंटर लेके जा रहे हैं। एक्चुअली मेरी जीप में कुछ अजीब सी नॉइज़ आ रही है पीछे की सीट से। क्या वो दरवाजे से आ रही है या फिर वो किसी और चीज़ से आ रही है, मुझे नहीं पता है। मैं उसको चेक कराने के लिए आज जीप के शोरूम जा रहा हूँ और मैं वहाँ जाके देखता हूँ कि वो उसमें क्या चेक करते हैं। एक्चुअली फ़र्स्ट चेकअप के दौरान भी मैंने उन्हें ये कंप्लेंट करी थी, बट आई थिंक उस टाइम पे वो स्किप हो गई। फिर थोड़े टाइम बाद दोबारा से वो आवाज़ आने लगी एंड इट इज़ वेरी इरीटेटिंग। तो आज मैं फाइनली उसको उसके सर्विस सेंटर लेके जा रहा हूँ और स्पेसिफिकली उसी कंप्लेंट के लिए लेके जा रहा हूँ। तो देखते हैं कि वहाँ जाके वो उसमें क्या चेक करते हैं, क्या ठीक करते हैं और कितना इसमें खर्चा आने वाला है। मुझे नहीं पता क्या वो उसको फ्री में चेक करेंगे और क्या उसे फ्री में ठीक कर देंगे, बट आने वाले कुछ मिनट में हमें पता चलेगा जब मैं वहाँ पहुँचूँगा। सो मेरी अपॉइंटमेंट है 12:30 बजे की। ऑलरेडी 11:30 हो चुके हैं, तो मैं अभी यहाँ से निकल रहा हूँ एंड विद इन हाफ एन आवर मैं सर्विस सेंटर पे पहुँच जाऊँगा। सो आई विल शो यू कि वो उसमें क्या क्या ठीक करते हैं। दोस्तों, अगर बात करें गाड़ी के चलने की, तो अभी मेरी गाड़ी 3277 किलोमीटर चली है, जिसमें वो मुझे एवरेज की बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 10:30-11 की एवरेज दे रही है इन द सिटी। सो काफ़ी अच्छी एवरेज हो गई है एज़ कम्पेयर टू पहला जो मैंने अपना रिव्यू डाला था सर्विस का, उससे बढ़कर 7.5 से बढ़ के 10.5 तक आ गई है। तो वो काफ़ी ठीक है। और ये रहे हमारे भगवान जी। तो बस भगवान जी, गाड़ी ठीक करा देना, चलते हैं सर्विस सेंटर। आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि मुझे कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। एक्चुअली ये वाला जो लेफ़्ट साइड डोर है, या तो इसके अंदर से या फिर गाड़ी में यहाँ पे कहीं पे कुछ आवाज़ है जो कॉन्टीन्यूसली आ रही है और आई एम नॉट श्योर कि वो किस चीज़ की आवाज़ है। तो इसी को दिखाने के लिए आज हम सर्विस सेंटर जा रहे हैं। वहाँ जाके देखेंगे, इसको भी खोल के देखेंगे, यहाँ से भी खोल के देखेंगे कि अगर कुछ भी पार्ट इसका लूज़ है या मैन्युफैक्चरिंग में कोई इशू है तो वी आर गोइंग टू रेक्टिफाई इट टुडे। तो आइए अब सीधा चलते हैं सर्विस सेंटर। मैं बीच में आपको दिखाता हूँ, अगर मैं कैप्चर कर पाया तो मैं उस नॉइज़ को कैप्चर करूँगा, अगर नहीं कर पाया तो देखते हैं। वहाँ सर्विस सेंटर जाके मैं आपको दिखाऊँगा। बेसिकली ये वाले डोर से कुछ आवाज़ आ रही है यहाँ कहीं से, ठीक है। तो अभी हम जाके देखेंगे, वो उसको चेक करेंगे, क्या बोलते हैं, कितना कॉस्ट आता है। आई एम वेरी वरिड क्योंकि अभी मेरी गाड़ी को 1 साल भी नहीं हुआ और इतना इशू आने लग गया है। सो देखते हैं, जीप से मेरे को बहुत एक्सपेक्टेशन है। लेट्स सी कि कैसा रहने वाला है। और दोस्तों, अब हम जीप के सर्विस सेंटर पहुंच चुके हैं। एक चीज़ जो बहुत अच्छी है कि लैंडमार्क का जीप का सर्विस सेंटर मेरे घर से सिर्फ 15 मिनट की दूरी पे है। अब इसका अच्छी चीज़ भी है और बुरी चीज़ भी है। बुरी चीज़ ये कि 15 मिनट दूर होने के बावजूद मेरे घर से फ्री पिकअप नहीं है गाड़ी का। सो जब आपको ये चाहिए कि आपके घर से गाड़ी का पिकअप हो जाए सर्विस के लिए, वो चीज़ के लिए भी आई हैव टू पे 500 रुपीज़ एक्स्ट्रा फॉर होम पिकअप एंड डिलीवरी। तो ये चीज़ें हैं कुछ जो जीप के साथ कॉम्प्लीमेंट्री नहीं मिलती हैं। यूजुअली आप देखेंगे कि कोई भी अगर गाड़ी आप लेते हैं किसी और ब्रांड की, यू गेट फ्री पिकअप एंड ड्रॉप ऑन फॉर द सर्विस विच इज़ नॉट अवेलेबल इन जीप। सो वेलकम टू लैंडमार्क सर्विस सेंटर। सो गाइज, मैं यहाँ लैंडमार्क के सर्विस सेंटर पहुँच चुका हूँ। अब मैं यहाँ से अंदर जा रहा हूँ अपनी कंप्लेंट की अपॉइंटमेंट जो मैंने बुक करी है। अभी अंदर जाके मैं उनसे बात करूँगा, देखते हैं कितना टाइम लगता है। यहाँ पे देखोगे अगर आप, लाइन लगी पड़ी है गाड़ियों की, पूरी लाइन लगी पड़ी है और मेरी गाड़ी है रही। सो मेरी गाड़ी का टेस्ट ड्राइव हो चुका है और फिलहाल मैकेनिक ने बोला है कि इस डोर की तरफ से कहीं से आवाज़ आ रही है बहुत ज़्यादा। सो अभी जॉब कार्ड बनेगा, जॉब कार्ड के बाद हम गाड़ी को अंदर लेके जाएंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम थी और क्या उसका सल्यूशन होने वाला है। बहुत ही अजीब सी गंदी सी आवाज़ आ रही थी खटखट की। तो अभी वो चेक करेंगे कि क्या है इशू। मेनली यहाँ से लेके वो पीछे के एरिया में कहीं ना कोई फॉल्ट है जिसकी वजह से वो आवाज़ आ रही है। तो देखते हैं क्या सोल्यूशन मिलता है। तो ये मेरा जॉब कार्ड बना है जिसके अंदर उन्होंने डोर में नॉइज़ का कंप्लेंट रजिस्टर किया। उसके साथ में सेंटर कंसोल में भी एक नॉइज़ आ रही है छोटी सी,
और मड फ्लैप के अंदर एक स्क्रू लूज़ है। तो इसका टोटल मेरा जॉब कार्ड बना है। उन्होंने मुझे कहा है कि आप यहीं वेट कर लीजिए, हम आपको विद इन हाफ एन आवर और सो अटेंड कर लेंगे। सो उसके बाद देखते हैं सेंटर कंसोल जिसमें से एक नॉइज़ आ रही है, ये डोर इधर से नॉइज़ आ रही है, और आगे का एक राइट साइड का मड फ्लैप है जिसके अंदर एक स्क्रू लूज़ है। तो देखते हैं कितना टाइम लगता है। आई एम होपिंग के विद इन 1 आवर और सो हो जाना चाहिए। और कैसा सर्विस रहता है, कंप्लेंट सॉल्व होता है नहीं होता है, वो सब चीज़ें मैं आपको विद इन फ्यू मिनट्स बताता हूँ। बहुत लंबी लाइनर है बाबा। चलो फिर से आपको सर्विस सेंटर के दर्शन कराते हैं। यहाँ पे कोई भी बार बार आना नहीं चाहता, फिर भी आ जाना पड़ रहा है। काफ़ी खाली सा ही दिख रहा है यहाँ। गाइस अब हम सर्विस सेंटर से अपने घर की तरफ जा रहे हैं क्योंकि मेरी गाड़ी की सर्विस हो चुकी है। सर्विस क्या मतलब, जो भी मेरी कंप्लेंट थी वो केटर कर ली गई है, और फॉर्चुनेटली जो भी नॉइज़ आ रही थी गाड़ी से वो रेक्टिफाई हो गई है। मैं आपको अभी घर पहुंचते ही बताता हूं कि क्या इशू था और कैसे उन्होंने उसको सॉल्व किया। एंड गुड न्यूज़ इज़ कि मेरा 1 रुपया भी नहीं लगा है। मतलब लैंडमार्क जीप का जो सर्विस सेंटर है, दे आर सो वेल ट्रेंड, और जो उनकी कस्टमर सर्विस लेवल है वो इतनी अच्छी है कि उन्होंने मुझे, जैसे ही मैं गया, मैंने अपॉइंटमेंट ले रखी थी, 2 गाड़ियाँ वेटिंग में थी, उन्होंने मुझे प्रायोरिटी दी। मुझे मेरी कंप्लेंट को उन्होंने सेम टाइम रोड टेस्ट में आइडेंटिफाई किया और उसको फटाफट से रेक्टिफाई किया। मैं यहाँ पे 12:15 साढ़े 12 के आसपास आया था और इट्स 2:30 ओनली, और मैं यहाँ पे सर्विस करा के, गाड़ी की ठीक करा के, कंप्लेंट वॉशिंग करा के, जो कि उन्होंने मुझे कॉम्प्लीमेंट्री दी, उसके बाद मैं अब अपने घर निकल रहा हूँ। तो घर पहुँचते ही मैं आपको दिखाता हूँ क्या इशू था और कैसे उन्होंने उसको ठीक किया। सो अब हम आ चुके हैं अपने घर पे। अभी बज रहे हैं 3, आधे घंटे में मैं अपने घर आ गया। और आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे है अपनी साफ़ सुथरी जीप। एक्चुअली लैंडमार्क वालों ने एक कॉम्प्लीमेंट्री वॉशिंग भी दे दी मुझे, टॉप वॉश, जिसकी वजह से बहुत ही साफ़ लग रही है मेरी गाड़ी। अब हम बात करते हैं कि आज हमारी कंप्लेंट्स क्या थी और उन्होंने सोल्यूशन क्या दिया। सो मेरी 3 कंप्लेंट्स थी, जैसा आपको मैंने दिखाया था जॉब कार्ड में। एक था मेरा मड फ्लैप थोड़ा सा लूज़ हो गया था, सो उन्होंने इसको निकाल के वापस टाइट कर दिया। बट इसमें एक चीज़ जो मुझे अच्छी नहीं लगी वो ये है कि ये जो इसके बोल्ट्स हैं, ये सारे रबर बोल्ट्स हैं। अगर मैं पास से दिखाऊं तो ये बोल्ट्स जो हैं ये रबर बोल्ट्स हैं, और ये मतलब अभी ये लास्ट टाइम जब मैंने डलवाए थे उसके 3 महीने बाद ही ये लूज़ हो गए थे। एंड आई एम एक्सपेक्टिंग कि आगे भी ये कॉन्टीन्यूसली मुझे ऐसे ही परेशान करेंगे। सो एक चीज़ जो मुझे अच्छी नहीं लगी, यहाँ पे इसकी जगह आयरन या स्टील बोल्ट्स होने चाहिए थे जो इसको अच्छे से टाइटली होल्ड करके रखते। रबर बोल्ट्स ज़्यादा नहीं चलेंगे गुड़गांव रोड पे। उसके बाद सेकंड जो हमारी कंप्लेंट थी वो थी रिगार्डिंग दी सेंटर कंसोल। एक मिनट, तो गाड़ी के अंदर चलते हैं। ये कोक वगैरह हटा देते हैं। तो ये सेंटर कंसोल में एक आवाज़ आ रही थी, तो जो मुझे ड्राइवर या फिर जो मैकेनिक ने मुझे बताया वो यहाँ पे ना फोम वगैरह लगा हुआ था। सो ही सेड के इसकी चू चू की आवाज़ आती है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे भी लगा हुआ है, राइट। तो उसने इस साइड का तो निकाल दिया, दूसरी साइड का उसको मैंने कहा कि मैं खुद निकाल लूँगा। सो लीव इट अप टू मी। अब उसमें फ़िलहाल जब मैं आया तब तो कोई वॉइस नहीं थी या नॉइज़ नहीं थी इरिटेटिंग, बट फ़िलहाल उसने यही फ़िक्स बताया इसमें। अगर फिर भी मुझे दोबारा से इसमें नॉइज़ आती है तो मैं उसको दोबारा लेके जाऊंगा और फिर दोबारा चेक कराऊंगा। उसके बाद तीसरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट हमारी कंप्लेंट थी वो थी कि हमें डोर या ये जो वाइज़र होता है इसमें से कुछ इरिटेटिंग सी नॉइज़ आ रही थी व्हेन आई वाज ड्राइविंग, और ये कॉन्टीन्यूसली पिछले 4 महीने से आ रही थी। बट अब जब मैकेनिक ने इसको ओपन करके देखा तो एक्चुअल इशू यहाँ पे नहीं था, एक्चुअल इशू हमारा बूट के अंदर था। सो मैं आपको दिखाता हूँ। सो एक्चुअल इशू जो था वो यहाँ पे था। ही सेड के यहाँ पे कुछ फिक्स लूज़ था, तो इसके अंदर अगर हम देखें तो इसके अंदर जो बोल्ट्स है ना ये लूज़ थे, जिसकी वजह से वो एक इरिटेटिंग सा नॉइज़ जनरेट हो रहा था बैक से, रेयर से, जिसकी वजह से मैं आज इसको कंप्लेंट को रजिस्टर कराने गया था। और उसने इसको टाइट तो कर दिया है, अभी फ़िलहाल कोई भी मेरे को इसमें नॉइज़ नहीं आ रही है, बट आई एम नॉट श्योर कि ये कितना लंबा फिक्स है। अगर अभी फ़िलहाल नहीं आ रही, जब भी दोबारा आती है
मे बी फर्स्ट सर्विस से पहले अगर दोबारा आती है तो मैं इसको दोबारा जाके फिर से चेक कराऊँगा एंड उस टाइम मैं इसका कोई परमानेंट फिक्स ढूँढूँगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरा कोई भी कॉस्ट नहीं लगा इस कंप्लेंट को हैंडल करने में। सो ये मेरा बिल है, आप देख सकते हैं इसमें दोनों रिपेयर का लिखा है, तीनों ही रिपेयर का लिखा है एक्चुअली। और उसके आगे अगर मैं आपको क्लोजली दिखाऊं तो इट वाज द चार्जेस दे हैव चार्जेस 0, सो इट वाज अ कॉम्प्लीमेंट्री सपोर्ट दैट दे हैव। सो गाइस, यही था आज का हमारा ओवरऑल सर्विस एक्सपीरियंस। अगर मैं बात करूँ एक्सपीरियंस की, अगेन इट हैज़ बीन वेरी डिलाइटफुल। लैंडमार्क जीप वालों ने मुझे कॉम्प्लीमेंट्री वॉश दिया जो इसमें इंक्लूडेड नहीं था। इट वाज जस्ट अ नॉर्मल कंप्लेंट तो उन्होंने केटर कर ली, उसके साथ साथ उन्होंने कॉम्प्लीमेंट्री वॉश भी दिया, जिसकी वजह से मेरा एक्सपीरियंस और अच्छा हो गया। सो गाइज़, यही था आज का हमारा सर्विस एक्सपीरियंस। आई होप ये आपको अच्छा लगा हो। आपके जो भी सजेशन या कमेंट्स हैं प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में डालिए। आई नो कि आप लोग मेरे वीडियोस देखते हैं, काफ़ी लोगों को मैंने इससे हेल्प भी किया है। एट द सेम टाइम मुझे आपका मोटिवेशन कॉन्टीन्यूसली चाहिए। Please keep supporting us. Please subscribe to our channel and put in your comments in the comment box. Thank you for watching, and again, see you next time.